जकारा शेरवाली दा बोल सांची दरबार की जय। ऋषिराज कहने लगे, सुन राजन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ अब मैं 5वां अध्याय। एक समय सुमनि सुम दो हुए दैत्य बलवान, जिनके भय से कांपता था ये सारा जहान। इंद्र आदि को जीत कर लिया सिंहासन छीन को कर, ताज और तख्त को हुए देवता दीन। देवलोक को छोड़कर भागे जान बचाए, जंगल जंगल फिर रहे संकट से घबराए। याद आया उन्हें देवी का वरदान, याद करोगे जब मुझे करूंगी मैं कल्याण। तभी देवताओं ने स्तुति करी, खड़े हो गए हाथ जोड़े सभी। कहने लगे, मैया उपकार कर, तू आ जल्दी दैत्यों का संहार कर। प्रकृति महादेवी भद्रा है तू ही गौरी धात्री व रुद्रा है तू है चंद्र रूपा, तू सुखदायिनी, तू लक्ष्मी सिद्धि है, सिंहवानी है बेअंत रूप। और कई नाम है तेरा, नाम जपते सुबह शाम है। तू भक्तों की कीर्ति तू सत्कार है, तू विष्णु की माया तू संसार है, तू ही अपने दासों की रखवार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू हर प्राणी में चेतन आधार है, तू ही बुद्धिमान तू ही अहंकार है, तू ही निद्रा बंदेती दीदार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही छाया बन के है छाई हुई, क्षुधा रूप सब में समाई हुई, तेरी शक्तियों का सब में विस्तार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है तृष्णा तू ही क्षमा रूप है, ये ज्योति तुम्हारा ही स्वरूप है, तेरी लज्जा से जग शर्मसार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शांति बन के धीरज धरावे, तू ही श्रद्धा बन के ये भक्ति बढ़ावे, तू ही कांति तू ही चमत्कार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही लक्ष्मी बन के है भंडार भरती, तू ही वृत्ति बन के है कल्याण करती, तेरी स्मृति रूप अवतार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार। तू ही तुष्टि बनी तन में विख्यात है, तू हर प्राणी की तात और मात है, दया वंश माई तू दातार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही भ्रांति भ्रम उपजा रही है अधिष्ठात्री, तू ही कहला रही है, तू चेतन निराकार साकार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शक्ति है ज्वाला प्रचंड है, तुझे पूजता सारा ब्रह्मांड है, तू ही रिद्धि सिद्धि की भंडार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। मुझे ऐसा भक्ति का वरदान दो, दास का भी उद्धार कल्याण हो, तू दुखिया नाथों की गमखार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। नमस्कार स्तोत्र को जो पढ़े भवानी सभी कष्ट उसके हरे, दास हर जगह वह मददगार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है माँ नमस्कार है। राजा से बोले ऋषि सुनो देवन की पुकार, जगदम्बे आई वहां रूप पार्वती धार, गंगा जल में जब किया भगवती ने स्नान, देवों से कहने लगी किसका करते हो ध्यान। इतना कहते ही शिवा हुई प्रकट तत्काल, पार्वती के अंश से धारा रूप विशाल। शिवा से कहा मुझको है ध्यान रहे, ये सब स्तुति मेरी ही है गा रही है। शुंभ और निशुंभ के डराए हुए शरण में हमारी है आए हुए। शिवांश से बन गई अंबिका जो बाकी रही बनी कालिका, धरे शैल पुत्री ने ये दोनों रूप बनी, एक सुंदर बनी एक रूप। महाकाली जग में विचरने लगी और अम्बे हिमालय पे रहने लगी। तभी चंड और मुंड आए वहां विचरती पहाड़ों में अम्बे जा, अति रूप सुंदर न देखा गया, निरख रूप मोह दिल में पैदा हुआ। कहा जाके फिर शुंभ महाराज जी की देखी है एक सुंदरी आज, चढ़ी सिंह पर सैर करती हुई, वह हर मन में ममता को भरती हुई। चलो आंखों से देख लो बाल लो, रतन है त्रिलोकी का संभाल लो। सभी सुख चाहे घर में मौजूद है, मगर सुंदरी बिन वो बेसुध है। वह बलवान राजा है किस काम का, न पाया जो साथी या राम का। करो उससे शादी तो जानेंगे हम, महलों में लाओ तो मानेंगे हम। ये सुनकर वचन हुआ शुंभ का दिल बड़ा, महासुर सुग्रीव से यूं कहा, जाओ देवी से जाके जल्दी कहो कि पत्नी बनो महलों में आ रहो। तभी दूत प्रणाम करके चला, हिमालय पे जा भगवती से कहा, मुझे भेजा है असुर महाराज ने, अति योद्धा दुनिया के सरताज ने। वह कहता है दुनिया का मालिक हूँ मैं, इस त्रिलोकी का प्रतिपालक हूँ मैं। रतन है सभी मेरे अधिकार में, मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में। सभी देवता सर झुकाए मुझे, सभी विपता अपनी सुनाए मुझे। अति सुंदर तुम रतन स्त्री रतन हो, क्यों करती नष्ट
नष्ट करती सुंदरताई को। बनो मेरी रानी तो सुख पाओगी, न भटकोगी वन में न दुख पाओगी। जवानी में जीना वो किस काम का, मिला ना विषय जो सुख आराम का। जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा, मैं जान अपनी कुर्बान कर जाऊंगा। दूध की बातों पर दिया देवी ने ना ध्यान, कहा डांट कर सुना रे मूर्ख खोल के कान। सुना मैंने वह दैत्य बलवान है, वह दुनिया में सहजोर धनवान है। सभी देवता उससे हारे हुए, छुपे फिरते हैं डर के मारे हुए। ये माना कि रत्नों का मालिक है वो, सुना है ये सृष्टि का पालक है वो। मगर मैंने भी एक प्रण ठाना है, तभी न असुर का हुक्म माना है। जिसे जग में बलवान पाऊंगी मैं, उसे कंत अपना बनाऊंगी मैं। जो है सुंब ताकत के अभिमान में, तो भेजो उसे आए मैदान में। कहा दूत ने सुंदरी ना करियूं अभिमान, सुमने सुम दोनों ही योद्धा अति बलवान। उनसे लड़कर आज तक जीत सका न कोई, तू झूठे अभिमान में काहे जीवन खोए। अम्बा बोली दूत से बंद करो उपदेश, जाओ सुमनि शुंभ को दो मेरा संदेश। दास कहे दैत्य जो वा फिर कहना आए, युद्ध की प्रतिज्ञा मेरी देना सब समझाए। जयकारा शेरा वाली दा बोल सांचे दरबार की जय। हे माई मेरी जगदियाँ जोतां वाली माता, तेरी सदा ही जय। जयकारा शेरा वाली दा छठा अध्याय। नव दुर्गा के पाठ का छठा ये अध्याय, जिसके पढ़ने सुनने से जीव मुक्त हो जाए। ऋषि राज कहने लगे सुन राजन मन लाए, दूत ने आकर शुंभ को दिया हाल बतलाए। सुनकर सब वृतांत को हुआ क्रोध से लाल, धूम्र लोचन सेनापति बुला लिया तत्काल। आज्ञा दी उस असुर को सेना लेकर जाओ, केसों से तुम पकड़कर उस देवी को लाओ। पाकर आज्ञा शुंभ की चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुंचा आन। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगत आधार, क्रोध में तब सेनापति बोला यूं ललकार। चलो खुशी से आप हिमम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव का तेरे कर दूंगा मैं नाश। सुने भवानी ने वचन बोली तज अभिमान, देखो तो सेनापति कितना है बलवान। मैं अबला तब हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध पर किस तरह साथ लड़ने को आगे बढ़ा। सुनकर वचन दलेर, दुर्गा ने हुंकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बढ़ी चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे सिर से जुदा शरीर। माँ ने तीखे बाणों की वो वर्षा बरसाई, दैत्यों की सेना सभी गिरी भूमि पे आई। सिंह ने भी कर गर्जना लाखों दिए संहार, सीने दैत्यों के दिए निज पंजों से फाड़। लाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चौं तरफ था फिर रहा जगदम्बे का शेर। धूम्र विलोचन और सेना के मरने का सुन हाल, दैत्यराज की क्रोध से हो गई आंखें लाल। चंड मुंड तब दैत्यों से बोला यूं ललकार, सेना लेकर साथ तुम जाओ हो होशियार। मारो जाकर सिंह को देवी लाओ साथ, जीती गर न आए तो करना उसका घात। देखूंगा उस अम्बे को कितनी है बलवाली, जिसने मेरी सेना ये मार सभी है डाली। आज्ञा पाकर शुंभ की चले दैत्य बलवीर, दास इन्हें ले जा रही है मरने को तकदीर। जयकारा शेरा वाली दा बोल सांचे दरबार की जय। जगदियाँ जोता वाली माता, तेरी सदा ही जय। सातवां अध्याय। चंड मुंड चतुरंगनी सेना को ले साथ, अस्त्र शस्त्र ले देवी चले करने दो हाथ। गए हिमालय पर जभी दर्शन सबने पाए, सिंह चढ़ी माँ अंबिका खड़ी वहां मुस्काए। लिए तीर तलवार दैत्य माता पे धाए, दुष्टों ने शस्त्र देवी पे कई बरसाए। क्रोध से अम्बा की आंखों में भरी जो लाली, निकली दुर्गा के मुख से तब ही महाकाली। खाल लपेटी चीते की गल मुंडन माला, लिए हाथ में खप्पर और एक खड़ग विशाला। लप लप करती लाल जुबा मुंह से थी निकाली, अति भयानक रूप से फिरती थी माँ काली। अट्टहास कर गर्जी तब दैत्यों में धाई, मार धाड़ करके कीनी असुरों की सफाई। पकड़ पकड़ बलवान दैत्य समूह में डाले, पांव नीचे पीस दिए लाखों ही मत वाले। रुंडों की माला में काली शीस पिरोए, कईयों ने तो प्राण ही डर के मारे खोए। चंड मुंड ये नास देख आगे बढ़ आए,
माँ काली ने तब अपने कई रंग दिखाए, खड्ग से ही कई असुरों के टुकड़े कर दीने, खप्पर भर भर लहू लगी दैत्यों का पीने। चंड मुंड का खड्ग से लीना शीस उतार, आ गई पास भवानी के मार एक किलकार। कहा काली ने दुर्गा से किया दैत्य संहार, सुमनी सुम को अपने ही हाथों देना मार। तब अम्बे कहने लगी सुन काली मम बात, आज से चामुंडा तेरा नाम हुआ विख्यात होवेगा, नाम तेरे का जाप जो श्रद्धा विश्वास से। सप्तम पढ़े अध्याय, माँ काली की कृपा से सब संकट मिट जाए। नव दुर्गा का पाठ ये दास करे कल्याण, पढ़ने वाला पाएगा मुँह मांगा वरदान। जयकारा शेरवाली दा बोल सांचे दरबार की।